भारत में बनाए गए खांसी के सिरप ने 66 बच्चों की जान ले ली। तफसीलात के मुताबिक अफ्रीकी मुल्क गैम्बिया में 66 बच्चों की हलाकत के बाद आलमी इदारा सेहत WHO ने भारत में तैयार करदा खांसी की दवा से मुतालिक खबरदार कर दिया। आलमी इदारा सेहत का कहना है कि गैम्बिया में गुर्दे की बीमारी के बायस दर्जनों बच्चों की अमवात की वजह भारत में तैयार करदा खांसी और सर्दी की आलूदा दवा सिरप हो सकती है। तफ्तीश के मुताबिक भारतीय सिरप नई दिल्ली की दवासाज कंपनी मेडिन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड के तैयार करता है, जबकि खबर एजेंसी का कहना है कि भारतीय फार्मा कंपनी ने इस मामले पर बात करने से इनकार किया है। इसके अलावा भारतीय वजारत सेहत और ड्रग्स कंट्रोल जनरल ने भी राब्ते के बावजूद जवाब नहीं दिया। आलमी इदारे सेहत ने अलर्ट जारी करते हुए भारतीय कंपनी मेडिन फार्मा की खांसी दवा मार्केट से हटाने की हिदायत कर दी है। आलमी इदारे सेहत के मुताबिक लेबोरेटरी तज्जिये में ये बात सामने आई है कि मेडिन फार्मा के सिरप में ऐसे अज्जा मौजूद हैं जो कि इंसान के लिए जहरीले साबित हो सकते हैं। मंजिल, रास्ता, जज्बा, भयानक सच्चाई से हटाए पर्दे और तोड़ डाली झूठ की बेड़ियां। सलाखों से डरना कैसा जब चट्टानों ने पाला हो। इमरान खान बोल के साथ जुम्मे से इतवार रात 10 बजे सिर्फ बोल न्यूज पर। सबसे ज्यादा व्यूज, सबसे ज्यादा रील्स और सबसे ज्यादा रेटिंग के साथ बोल अब भी नंबर 1 पोजीशन पर बरकरार। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।